क्या आप भी इन सर्दियों में नाक बंद होने से परेशान होते हैं? तो आइए हम आपको बताते हैं आयुर्वेदिक टिप्स जिससे ये परेशानी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। सबसे पहले एक भाप तैयार करना है। सिंपल पानी गर्म कीजिए, उसमें अजवाइन या यूकेलिप्टस का ऑयल डाल के भाप लीजिए। दूसरी चीज है एक काढ़ा बनाना। सिंपल पानी एक बर्तन रखिए, उसमें आधे कप पानी में तुलसी के पत्ते, जिंजर और थोड़ी सी काली मिर्च डालकर उबाल लीजिए और आप इसे छान के सिप सिप करके पीजिए। इससे इम्यूनिटी भी बूस्ट अप होगी और आपका नाक भी बंद खुल जाएगा। थैंक यू।